दोस्तों नमस्कार। आज की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस नई वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं रैश कफ सिरप के बारे में। कई बार क्या होता है, आपको सूखी खांसी आने लगती है, नाक जाम हो जाता है, गले में दर्द होने लगता है, सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। आप कई जगह दिखाते हैं, कई डॉक्टर को दिखाते हैं, फिर भी आपको कोई लाभ नहीं मिलता। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रैक्स कफ डीएस सिरप के बारे में। रैक्स कफ सिरप रैन अब बेस्ट सिरप है। इसको आप सूखी खांसी आ रही है तो ये जनरली क्या करता है, ये सूखी खांसी को एलिमेंट नहीं करता या सूखी खांसी को कंट्रोल में रखता है। ये आपको काम कैसे करेंगे, क्या क्या है इसके अंदर इंग्रेडिएंट, इनका काम कैसा है, वो सब मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों देख लेते हैं इसमें इंग्रेडिएंट हमारी जो सूखी खांसी आती है उसको कैसे कम करती है। तो इसके अंदर में ये इंग्रेडिएंट है। नंबर 1 है क्लोरफेनेरामाइसिन, दूसरा है डेक्सोमेथार्फेन। दोस्तों हम बता देना चाहेंगे, क्लोरफेनेरामाइसिन ये एंटी एलर्जिक का काम करती है, जिसके पीने से सूखी खांसी, नाक से पानी आना, आँख से पानी आना, ऐसी समस्या बंद होने लगती है। बॉडी के अंदर जो सेल्स रिलीज हुए होते हैं उसको बैंड होने से रोकने का काम करती है। जैसे बॉडी में कोई एलर्जी होती हो, इसके उपयोग से कोई एलर्जी होने नहीं पाती। जैसा सांस का फूलना, नाक से पानी बहना, नाक का जाम हो जाना, आँख से पानी आना, आँख में दर्द, ऐसी समस्या से क्लोरफेनेरामाइसिन काफ़ी आराम करती है। दोस्तों दूसरा है डेक्सोमेथार्फेन। यह एंटीसेप्टिक ड्रग्स है, मतलब ये जो सूखी खांसी आती है उसको ठीक करता है। ये 2 तरह से काम करता है। दोस्तों सूखी खांसी में इसका बहुत अच्छा वर्क देखा गया है। इसके पीने से आपके नाक नहीं जाम होंगे, आँख से पानी नहीं गिरेंगे, एलर्जी की सारी समस्या ख़त्म हो जाएंगी। दोस्तों वैसे इस सिरप को दिन भर में 3 बार लिया जा सकता है। बच्चे को अपने डॉक्टर की सलाह से ही बच्चे में प्रयोग करें, खुद से बच्चे में प्रयोग ना करें। दोस्तों यह ऐसा सिरप है, किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से उपलब्ध होता है। दोस्तों इसकी MRP है 145 रुपया 00 पैसा। दोस्तों यह ऐसी दवा है, किसी भी मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से उपलब्ध होती है। इसे कहीं भी किसी भी मेडिकल स्टोर से परचेज किया जा सकता है। दोस्तों इस सिरप के प्रयोग से नाक के ससराहट कम हो जाते हैं, खांसी आने बंद होने लगती है, एक ही ढक्कन में आपको पूरा रिलीफ दिखाई देने लगता है। दोस्तों यह ऐसा सिरप है, बच्चों को अपने नज़दीकी डॉक्टर की सलाह से ही दें, बच्चों को खुद से न पिलाएं। दोस्तों हम आपको बता देना चाहेंगे, दवा से रिलेटिव अगर आपके कोई सवाल है तो हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करें, दवा का नाम लिखें, हम आपके सवाल का जवाब देंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, वीडियो मेरी पहली बार देख रहे हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, लाइक करने के आपके कोई पैसे नहीं लगते। दोस्तों बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें, जिससे कि मेरे द्वारा बताई गई नई दवाइयों की जानकारी आप तक पहुंच सके, आप और ज़रूरतमंद ऐसी दवाइयों का लाभ उठा सकें। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो, लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। सूखी खांसी के लिए यह बहुत ही उपयोगी दवा है और आपको पहले ही ढक्कन में पूरा रिलीफ मिलने लगता है। तो दोस्तों आप
इस दवा का इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने किसी नज़दीकी डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं, उनके सलाह पर ही इस दवा का प्रयोग करें।